राधे राधे। तो आज मैं आपके लिए कोई किचन टिप्स नहीं लेकर आई हूँ। आज मैं आपके लिए बहुत ही खास एक रेमेडी लेकर आई हूँ, जो एक नुस्खा है। जब भी सर्दियाँ आती हैं तो घर में किसी ना किसी को सर्दी जुकाम होता ही है, चाहे बड़ा हो चाहे वो छोटा हो। तो चलिए हम ये रेमेडी स्टार्ट करते हैं। राधे राधे। तो आप लोग कैसे हो? आप लोग अच्छे हो और बढ़िया हो? तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने हिसाब से अदरक को लेना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने अदरक को ले लिया और उसको अच्छे से मैंने यहाँ पर छील के और धो लिया है। तो देखिए यहाँ पर मैंने इस तरीके से ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ही मैंने यहाँ पर अदरक लिया है। आप अपने हिसाब से अदरक को ले सकते। वीडियो को पूरा देखें तभी आपको ये रेमेडी समझ में आएगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने अदरक को ले लिया। अब इसके छोटे छोटे हम पीस करेंगे, ताकि जब भी हम इस अदरक को यूज़ करें तो जल्दी से इसके छोटे छोटे पीस करने के बाद अच्छे से कूट लेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने छोटे छोटे से बारीक बारीक, इसके ज़्यादा बारीक नहीं करना है। तो देखिए यहाँ पर छोटे छोटे मैंने इसके पीस कर लिए। अब इसको हम एक खल्लड़ लेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने खल्लड़ को ले लिया और हम सारा जो अदरक है इसमें डाल देंगे। डालने के बाद आपको इसमें दो चीज़ और ऐड करनी है। वो दो चीज़ क्या है मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने 10 लिए काली मिर्च और 5 लिए लौंग। तो आपको इसी तरीके से लेनी है और ये इसमें हम डाल देंगे और इसको खल्लड़ से अच्छे से कूट लेंगे। तो देखिए हमें यहाँ पर बारीक करना है और ज़्यादा बारीक भी नहीं करना है। तो देखिए यहाँ पर अच्छे से हम इसको कूट लेंगे। कूटने के बाद हम इसका बहुत ही अच्छा इसका एक रस टाइप का निकलेगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने अच्छे से इसको कूट लिया है। बड़े हो या छोटे, अगर आप इस रेमेडी का यूज़ करोगे हफ्ते में 2 बार, तो आपकी जो सर्दी जुकाम हो रहा है उसमें आपको बहुत ही जल्दी आपकी सर्दी जुकाम ठीक हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक छौंका ले लिया, उस पर मैंने एक कॉटन का कपड़ा रख दिया है। जो हमने अदरक का पेस्ट बनाया था ना, वो हम इस कॉटन के कपड़े में इस तरीके से निकाल लेंगे। इससे क्या होगा, जो भी इसका रस है वो एकदम बारीक अच्छे से छन जाएगा। आप छलनी में भी कर सकते हैं, मगर जो भी इसका रस है वो एकदम नहीं निकलेगा। आप कॉटन के कपड़े से पूरा रस निकाल सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से आपको निकालना है। इसका जो रस है वो बहुत ही आराम से निकल जाएगा। तो आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। तो देखिए घर के ही सामान से आप एक सर्दी जुकाम का एक नुस्खा बना सकते हो। तो देखिए इसका सारा जो रस है वो निकाल लिया। अब हम इसको जो अदरक का जो पेस्ट है वो उसको हम फेंकेंगे नहीं। इसको आप चाय में यूज़ कर सकते हैं या फिर सब्जी में। तो देखिए यहाँ पर अच्छा खासा 2 से 3 चम्मच इसका रस निकल आया। अब हम इसमें 2 चम्मच के करीब, 2 से 3 चम्मच के करीब हम इसमें शहद ऐड करेंगे, ताकि जो इसका कड़वापन है वो अच्छा सा इसमें मिक्स हो जाए। तो देखिए यहाँ पर मैंने 2 से 3 चम्मच शहद मैंने इसमें ऐड कर दिया। अब हम इसमें एक चीज़ और ऐड करेंगे, वो है गुड़। तो देखिए यहाँ पर मैंने छोटा सा टुकड़ा ले लिया गुड़ का। अब इसको बारीक कट करेंगे चाकू की मदद से, ताकि जल्दी से ये मेल्ट हो जाए। तो देखिए यहाँ पर मैंने बारीक कट कर लिया। अब हम इसको गैस पे रखेंगे। गैस की लौ हम मीडियम रखेंगे, ज़्यादा हाई नहीं करेंगे, और इसको अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। अगर ज़्यादा उबाल आता है तो इसको हम गैस की लौ को बहुत कम कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से इसको मिक्स करना है और ये अच्छे से मिक्स होने के बाद एक गाढ़े की फॉर्म में आना चाहिए। तो देखिए अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और गैस को हम मीडियम रखेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। इसको जब आप यूज़ करेंगे, जब इसको खाएंगे ना, तो आपको ये गुनगुना खाना। इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे, फिर इसको 3 से 4 मिनट के लिए अच्छे से गैस पे हम पकाएंगे। पकाने के बाद इसकी हल्का सा इसमें गाढ़ापन आएगा। तो देखिए थोड़ा सा और इसको पकाएंगे और ये हल्का हल्का ये गाढ़ा होने लगेगा। तो गाढ़ा होने से पहले इसको हम अच्छे से देखेंगे कि अच्छे से पक गया है कि नहीं पक गया है। फिर इसकी गैस को हम बंद कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने गैस को बंद कर दिया। तो देखिए हमारे सर्दी जुकाम वाला जो नुस्खा था वो बनकर तैयार है। जब भी आप इसको खाएं तो गुनगुना ही खाएं। तो देखिए यहाँ पर बहुत ही अच्छा और बहुत ही फ़ायदेमंद नुस्खा तैयार हो गया है। तो देखिए आप भी ज़रूर ट्राई करें, घर पर बनाएं, बच्चे या बड़े लोगों को ज़रूर खिलाएं। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अपना ख्याल रखें और अपने परिवार का।